हेलो दोस्तों, तो आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक चिकन ने हैच किया हुआ एक चिक है जो बिल्कुल पैरालाइज है, ना कुछ खा पा रहा है और ना कुछ पी पा रहा है। तो आज हम उसको खुद ही अपने हाथों से हैंड फीडिंग करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने इसके आगे भी नेप काट दी है ताकि इजीली ये पानी पी सके। अब हम इसको थोड़ा सा पिलाएंगे पानी के बाद अब थोड़ी खुराक इसको देंगे, जैसे कि चावल हो गई नरम ग़िज़ा तो चावल हम इसको एक दाना देंगे। चावल इसका मुँह खोल के थोड़ा सा एक दाना चावल डाल देना इसके मुँह में ताकि ये इजीली उतार सके चावल, और फिर उसके ऊपर थोड़ा सा पानी डाल देना। तो दोस्तों आपने इसके लिए ज़रूर दुआ करनी है ताकि जल्द से जल्द ठीक हो जाए। तो दोस्तों इसकी और वीडियो के लिए आप हमसे जुड़े रहिए, इसकी और अपडेट हम आपको देते रहेंगे। अब इसको हम रख देते हैं इसको अपनी जगह पे। तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब भी लाजमी कर दिएगा।